Today we will understand about the brief differences between the algae, bryophytes and pteridophytes. This presentation I have made in a very short manner and in a very conservative manner. You will understand the main differences between algae, bryophytes and pteridophytes. After studying those in detail, these are the short notes for the differences. First criteria is plant body. Plant body. How plant body is differentiated between algae, bryophytes and pteridophytes? Algae has chaloid and undifferentiated plant body. Means जो उसकी true roots, stems, leaves में उसकी body नहीं होती है. Chalose form में होती है. Means एक mass रख दिया बस जैसे कहीं पर जगह पर किसी भी तरीके का like green, mostly green colored होती है and और colors की भी होती है but in chaloid form, in undifferentiated into true roots, stems and leaves. Whereas bryophytes, इनके दोनों forms होती हैं, chaloid भी हो सकती हैं और folios भी हो सकती हैं. Bryophytes are the link between algae and pteridophytes. So bryophytes have some of the forms which are chaloid, which are primitive bryophytes, and the advanced bryophytes have folios body like pteridophytes. And this is differentiated into root like, leaf like and stem-like structure. Bryophytes do not have true roots, stems and leaves. They have like those like structures in bryophytes. Whereas in pteridophytes, these are the advanced and these are differentiated into true roots, stems and leaves. And the plant body is folios. It looks like a typical plant body. But algae and bryophytes do not look like a plant exactly. And second is prominent phase in life cycle. उनकी लाइफ साइकिल में प्रोमिनेंट फेज कौन सा होता है मींस इन एल्गी गैमेटोफिटिक फेज मींस हैप्लोइड फेज जो हैप्लोइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं एंड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आर शोन ओनली ओके सो एक टाइप की जनरेशन होगी बस इसकी हैप्लोइड इसमें जो है टू कौन सी होगी प्रोमिनेंट मींस 60-40 का रेशियो जो होगा इसमें 60% कौन सी रहेगी हैप्लोइड फेज और 40% होगी डिप्लॉइड फेज मतलब जो मोस्टली हमें जनरेशन दिखाई देती है वो हैप्लॉइड फेज की होगी ब्रायोफाइट्स में गैमेटोफिटिक जनरेशन ही इसकी प्रोमिनेंट होती है एंड इन पेडोफाइट्स द स्पोरोफिटिक जनरेशन इज प्रोमिनेंट मींस वो डिप्लॉइड फेज जो होता है प्रोमिनेंट होता है हमें ज्यादा देर तक या ज्यादा टाइम तक जो पेडोफाइट्स में स्पोरोफिटिक जनरेशन रहती है ठीक है मींस इसमें 40% गैमेटोफिटिक एंड 60% स्पोरोफिटिक बट इन ब्रायोफाइट्स हैप्लोडिप्लोंटिक जनरेशन होती है लाइक हियर अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन हियर आइसोमॉर्फिक मींस उसकी हैप्लोंटिक होती है सारी जनरेशन उसकी सेम दिखाई देती है मॉर्फोलॉजी में सेम होंगी हमें अलग से पता नहीं चलेगा देख के कि उसकी हैप्लोंटिक लाइफ साइकिल चल रही है या डिप्लोंटिक लाइफ साइकिल चल रही है बट ब्रायोफाइट्स में हम देख सकते हैं हेट्रोमॉर्फिक होती है हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं देख के कि इसकी हैप्लोइड लाइफ साइकिल है या डिप्लॉइड लाइफ साइकिल और सेम इन पेडोफाइट इसमें भी हेट्रोमॉर्फिक होती है इसमें एल्गी में एक एक्सेप्शन है Cara, because this is a link between the algae and bryophytes. Cara is the main link, most advanced type of algae. Generation dependency means gametophytic and sporophytic generation are usually independent. इसमें जो दोनों generations हैं algae की वो एक दूसरे पे depend नहीं रहती, individually survive कर सकती हैं. एक जगह gametophytic survive करेगी, एक जगह sporophytic. बट ब्रायोफाइट्स में दोनों जनरेशन जो होंगे फिजिकली डिपेंडेंट होती है और कनेक्टेड होती है मीन्स अगर हम जब भी देखेंगे तो इसकी जनरेशन जो है हमें गैमेटोफिटिक तो अलग से दिख जाएगी पर इसकी स्पोरोफिटिक जनरेशन हमेशा हमें डिपेंडेंट दिखेगी ऑन गैमेटोफिटिक जनरेशन बिकॉज दैट इज डिपेंडेंट ऑन गैमेटोफिटिक स्पोरोफिटिक जनरेशन बिकॉज स्पोर जो अराइज होंगे वो गैमेटोफाइट पे ग्रो करेंगे बिकॉज दैट इज more prominent and in there both the generations are separate and not physically connected same here we can also find the gametophytic generation and sporophytic generation differently at different places separately they are also not dependent to each other next is vascular tissue means so xylem and phloem it is absent in algae and in bryophytes absent hote hain par waise folios form mein hame kuch xylem like phloem like structures dikhai dete hain and those xylem like structures are called hydroids and phloem like structures are called
leptoids. So the biophytes is the middle generation between algae and dicotyledons. So here we do not see the true things which are present in a typical plant body, and also they are not completely absent in biophytes. The transforming things of those tissues, or we can see that, and in dicotyledons xylem phloem is present. And pores or stomata, pores or stomata are also absent in algae. They are present in biophytes, but in some biophytes, not stomata are present in all, and it all present in pteridophytes. Habitat mostly aquatic, means algae हमें ज़्यादातर water bodies में मिलेंगी, हमें land पे कम मिलेंगी. Terrestrial algae बहुत कम होती है, इसके exception है कारा. And biophytes mostly terrestrial होते हैं, terrestrial होती हैं, but इसके जो water है is need for fertilization. पर fertilization के लिए जो female gamete होगा उस तक पहुंचने के लिए male gamete को water की need होती है. मतलब water एक transfer of medium की तरह act करता है to transfer the male gamete to female gamete and fertilize it to form the new plant. So, but it is terrestrial, and same phenomena happen in also pteridophytes. And body cell here, unicellular and multicellular. Both types of algae are found, unicellular or multicellular both. But bryophytes are always multicellular, and pteridophytes are also always multicellular. Growth. Each cell of plant body is capable of growth and reproduction. Means जैसे एक thallus या mass body रखी हुई है, तो वो कहीं से भी हर एक point से grow करने के लिए capable होती है. कोई भी cell grow कर सकता है कैसे भी, किसी भी shape में, क्योंकि एक particular shape होती ही नहीं है. But bryophytes में सिर्फ apical cells जो होते हैं, जो apical notch होती है, या जैसे कि ऐसे करके कुछ bryophytes हैं, तो सिर्फ यहीं से ही वो grow करेंगे, not from anywhere else. And here both only apical cells, same here in pteridophytes for this. Now sexual reproduction. Algae have only isogamous, anisogamous and two gamous. All the three types of sexual reproduction are found in the algae. Means isogamous means जो दोनों male और female gametes होंगे वो same दिखेंगे, ठीक है. Anisogamous में वो same नहीं होंगे, थोड़ा difference होगा. And two gamous में जो है फीमेल गैमेट बड़ा होता है, नॉन मोटाइल होता है, एंड मेल गैमेट मोटाइल होता है बट स्मॉल होता है, और ज्यादा नंबर में प्रोड्यूस होते हैं मेल गैमेट. एंड इन ब्रायोफाइट्स एंड डाइडोफाइट्स ओनली टू गैमेट टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन इज फाउंड. एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वैरायटी ऑफ स्पोर्स आर फाउंड इन एल्गी. जू स्पोर्स, एप्लैनोस्पोर्स, हिप्नोस्पोर्स एक्सेट्रा. जू स्पोर्स आर मोटाइल स्पोर्स, एंड लाइक दिस यू कैन वॉच अबाउट दीज स्पोर्स इन डिटेल वीडियो. एंड बायोफाइट्स में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत टाइप्स से होता है, लाइक एल्गी में सिर्फ स्पोर्स से होता है, और टेडोफाइट्स में भी सिर्फ स्पोर्स से होता है, बट स्पोरेंजिया बोनम लोअर सरफेस ऑफ एग्जिस, जो सोरा जो सोरस होता है भी फाउंड फर्न्स में, जो लीव्स के नीचे हमें दिखाई देता है कुछ गोल्डन गोल्डन से स्ट्रक्चर्स, उनके थ्रू होता है इसमें रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल. बट इन बायोफाइट्स में बहुत तरीके से होता है, लाइक फ्रेगमेंटेशन ऑफ डेड एंड डीके, जैसे कि ये होती है हमारी एपिकल नॉच, तो बीच में से ये प्लांट टूटना स्टार्ट हो जाएगा, फिर ये दो प्लांट में डिस्टिंग्विश हो जाएंगे. एंड गैमा कप्स, गैमा कप्स फॉर्म होते हैं, ऐसे करके गैमा कप्स फॉर्म हो जाते हैं, उसमें प्रोड्यूस होते हैं गैमा, जिनसे जो है नया प्लांट ग्रो कर सकता है. ट्यूबर्स हो जाते हैं, बर्ड्स हो जाते हैं, बहुत सारे तरीके हैं इन बायोफाइट फॉर द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. एंड सेक्स ऑर्गन्स यूजुअली यूनिसेल्यूलर, इसमें जो होंगे हमारे सेक्स ऑर्गन्स वो यूनिसेल्यूलर होंगे, पर नॉट कवर्ड विद स्टराइल जैकेट, मीन्स एक सेल की बनी होंगी और उसके ऊपर कोई स्टराइल लेयर नहीं होगी. ऐसे ही अनप्रोटेक्टेड होंगे, कोई भी पॉइंट पे सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो सकता है. ब्रायोफाइट्स में हमेशा मल्टी सेलुलर होंगे, सेक्स ऑर्गन हमेशा मल्टी सेलुलर होंगे और स्टराइल जैकेट से कवर्ड होंगे फॉर प्रोटेक्शन, क्योंकि यहाँ पे जो प्लांट है थोड़ा एडवांस होता जा रहा है धीरे धीरे करके, तो यहाँ पे हम उसको नेक्ड नहीं रख सकते, क्योंकि वो डैमेज हो जाएगा और फिर वो इतना कैपेबल नहीं होगा कि वो न्यू प्लांट्स में ग्रो कर सके. एंड इन टाइडोफाइट मल्टी सेल्यूलर एंड कवर्ड विद स्टराइल जैकेट, सेम एज इन ब्रायोफाइट. एंड जायगोट अंडरगो रेस्टिंग पीरियड आफ्टर फॉर्मेशन, आफ्टर फर्टिलाइजेशन ऑफ द फीमेल गैमेट बाय द मेल गैमेट, द जायगोट फॉर्म्स गोज टू रेस्टिंग पीरियड, मीन्स थोड़ा रेस्ट के लिए चला जाता है बीच में, जब फेवरेबल कंडीशंस होती हैं वो
एम्ब्रियो बना लेता है, बट डायरेक्ट जायगोट से एम्ब्रियो फॉर्म नहीं होगा, थोड़ा बीच में गैप होता है। इन ब्रायोफाइट्स कोई एस्टिंग पीरियड नहीं होगा, डायरेक्ट एम्ब्रियो फॉर्म हो जाएगा। और सेम इन टाइगोफाइट्स एंड राइजोइड्स, राइजोइड्स इसमें प्रेजेंट होंगे बट सिंपल होते हैं, बिल्कुल सिंपल यूनिसेल्यूलर ऐसे राइजोइड्स प्रेजेंट होंगे, क्योंकि रूट्स प्रेजेंट नहीं होंगे बहुत किसी किसी में, लाइक इनकारा जो बिल्कुल एडवांस टाइप ऑफ एल्गी है उसमें ही वो चीजें प्रेजेंट होंगी जो मैं ब्रायोफाइट्स में मिलती है, एंड यूजुअली एब्सेंट होते हैं, वैसे उसमें प्रेजेंट राइजोइड्स होते नहीं है। इन ब्रायोफाइट्स इसमें राइजोइड टाइप्स के होते हैं, सिंपल भी हो सकते हैं और टू टाइप्स के, स्मूथ बॉल्ड और ट्यूबर के लिए। इसमें राइजोइड्स क्योंकि रूट लाइक स्ट्रक्चर्स आर राइजोइड्स, दे परफॉर्म द फंक्शन ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स और अटैचमेंट ऑफ द स्ट्रेटम। These two functions are performed by the rhizoids in bryophytes because they are root-like structures. Two roots are absent, but the functions of the root has to be performed because this is not full plant body but a plant body which looks like plant. And in pteridophytes, rhizoids are absent because their true roots are present, so there are no need of root-like structures. Anthridium usually absent, only present in Kara. Anthridium present nahi. इसमें स्टेक्ड होता है, इसमें सेसाइल होता है, मीन्स इसमें एंथीडियम उसके नीचे ये ऐसे करके एंथीडियम होगा तो ऐसे स्टेक होगा, उसके नीचे अटैचमेंट की जगह होगी। इसमें सेसाइल होता है, मीन्स उसका जो नीचे का ये पार्ट नहीं होता, सिर्फ एंथीडियम ऐसे गोल करके ही होगा। एग्जाम्पल जैसे क्लेमाइडोमोनस, यूलोथ्रिक्स, कारा, स्पैरोवायर एक्सेट्रा। ब्रायोफाइट्स के एग्जाम्पल्स हैं हमारे रिक्सिया, मार्टेंशिया, एंथोसरोस, फिनोलिक्यूनेरिया एक्सेट्रा, एंड ऑक्टेडोफाइट्स साइकोपोडियम, राइनिया, साइलोटम etc. And one more thing I want to add in this, biophytes are known as the plant kingdom, means ye plant kingdom ki hamare amphibians bole jate hain. That doesn't mean ki ye terrestrial environment or aquatic environment dono mein rehte hain, isliye hum inko bolte hain kya naam hai amphibians of plant kingdom. No, this is not the reason. The reason is that ki terrestrially live karte hain but inko water chahiye hota fertilization ke, bina water ke ye apni life cycle complete nahi kar payenge bryophytes, that why they are called the amphibians of plant kingdom. And pteridophytes are known as the reptiles of plant kingdom kyunki reptiles kaun hote hain, jinki thodi body skinny hoti hai ya jinko bhi water ki zarurat hoti hai, but mostly terrestrial hote hain. Ye jo hai water, jo hamara jo moisture content present hoga environment mein, usse bhi water le sakte hain, hai na. So these are the main differences, and some more differences can also be added in this, but this is the short notes of these differences here. Thank you.